Pocket Monster. Welcome to this Monday's edition of Market Mantra, the program in which we give you a complete update on the economic news of the day. And today, we'll also be taking calls from you on any queries that you may have on economic, business and stock market news. But do remember that we don't address company-specific queries. You can call us on our direct numbers 2331-4444, 2371-7106 and 2342-1050. Our numbers once again are 2331-4444. 2371-7106 and 2342-1050. And please dial 011 as the STD code before these landline numbers. I'm Arjun Chaudhary and with me is my co-anchor in Hindi, Vibhuti Mishra. धन्यवाद अर्जुन. नमस्कार श्रोताओं, मार्केट मंत्र में आपका स्वागत है, जहां हम ताजा आर्थिक खबरें आप तक लाएंगे. आज सोमवार है और हम आपके सवाल भी सीधे कार्यक्रम में शामिल करेंगे. आर्थिक, व्यापारिक और शेयर बाजार से जुड़े किसी भी विषय पर आप प्रश्न पूछ सकते हैं. यहां बता दें कि कार्यक्रम में किसी कंपनी विशेष या स्टॉक के बारे में जानकारी नहीं दी जाती है. हमारे तीन टेलीफोन नम्बर्स हैं 2331-4444, 2371-7106 और तीसरा नंबर है 2342-1050 पर फोन करके आप सवाल पूछ सकते हैं. दिल्ली से बाहर के श्रोता इन नंबरों से पहले 011 अवश्य डायल करें. सवालों के जवाब देने और चर्चा के लिए ऑनलाइन आज हमारे साथ आमंत्रित हैं आर्थिक विश्लेषक सुशील सिन्हा जी. सुशील जी नमस्कार, मार्केट मंत्र में आपका बहुत स्वागत है. धन्यवाद, नमस्कार. और सबसे पहले हेडलाइंस के साथ हैं अर्जुन चौधरी. Prime Minister Narendra Modi co-chairs the third summit of Forum for India Pacific Islands Cooperation with his Papua New Guinea counterpart. RBI Governor Shaktikanta Das says withdrawal of 2000 rupees bank notes is part of currency management. Asked banks to maintain data on exchange of 2000 rupee notes on a daily basis. And domestic benchmark indices end with modest gains. Prime Minister Narendra Modi ne apne Papua New Guinea समकक्ष के साथ भारत प्रशांत द्वीप सहयोग मंच के तीसरे शिखर सम्मेलन की सह अध्यक्षता की. आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा 2000 रुपये के बैंक नोटों की वापसी करेंसी मैनेजमेंट का हिस्सा. और बैंकों को दिया 2000 रुपये के नोटों के बदले जाने के आंकड़े दैनिक आधार पर तैयार रखने के निर्देश. घरेलू शेयर बाजार आज बढ़त के साथ हुए बंद. In our top story, Prime Minister Narendra Modi today co-chaired the third summit of the Forum for India-Pacific Islands Cooperation with his Papua New Guinea counterpart James Merape. In his opening remarks at the summit, Prime Minister Modi said during the COVID period and other testing times, reliable countries didn't come for the help of Pacific Island countries, but India was very much there to support their friends. He said India considers it its responsibility to convey the concerns, expectations and aspirations of the Global South to the world through the G20 forum. Mr. Modi focused on India's commitment to assist the development goals of the member countries of FIPIC, which is the Forum for India-Pacific Islands Cooperation, and said New Delhi will continue to help the Pacific Island countries in every possible way. Speaking at the event, Papua New Guinea Prime Minister James Merape said, Pacific Island nations are victims of global power play. He said these countries will rally behind the Indian leadership at global forums. Mr. Merape also urged Prime Minister Modi to be an active voice for the small island nations at global forums such as G20 and G7, attributing him as the leader of the Global South. Leaders of 14 countries participated in the summit. FIPIC was launched during Prime Minister Modi's visit to Fiji in 2014. Prime Minister Modi was conferred upon the highest civilian honours of Fiji and Papua New Guinea for his global leadership. After concluding his visit to Papua New Guinea, Prime Minister Narendra Modi has reached Sydney in Australia on the last leg of his three-nation tour. Mr. Modi will hold bilateral meetings with his Australian counterpart, Anthony Albanese. The Prime Minister is also scheduled to interact with Australian CEOs and business leaders. And now we have joined by the first caller of the evening, Vipin, who's calling from Sagar, Madhya Pradesh. Vipin ji, aapka program mein bahut bahut swagat hai. Sawal poochiye.
विपिन जी आप सुन पा रहे हैं? I'm afraid we lost Vipin there. Hopefully, Vipin will call back on these numbers. Vipin, do we have you online? हाँ सर, आवाज आ रही है. विपिन सवाल पूछिए, आपके इंतजार कर रहे हैं. हेलो सर, आवाज आ रही है? जी आवाज आ रही है, सवाल पूछिए. जी सर, मैं जानना चाह रहा था कि आज जो गवर्नर साहब ने कहा है कि जो नोटों के बारे में जुड़ रहा सुन जानना चाह रहा था कि 50,000 रुपए से अगर ज्यादा के नोट बदलेंगे तो उसमें कोई जानकारी देनी पड़ेगी, तो वो क्या क्या जानकारी वहां पर लेके जानी पड़ेगी या देनी पड़ेगी? और वैसे मैं बता दूं कि मेरे पास तो नहीं, बस पूछ ही रहा था. थैंक यू. ये बहुत ही आज के समय में चर्चा का विषय है कि 2000 के नोट की क्या स्थिति. देखिए, दो चीजें आपको समझनी है विपिन जी. 2000 के 10 नोट यानी कि 20,000 रुपए एक बार में आप बदल सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं छोटे डिनोमिनेशन, छोटी कीमत वाले, जैसे 500, 200, 100, 50 या ऐसे नोट में. पहली चीज. दूसरी बात कि आप जितना नोट चाहें वो जमा करा सकते हैं. जमा कराने में ये व्यवस्था पहले से ही है कि अगर आप 50,000 रुपए से ज्यादा जमा कराते हैं तो आपको पैन कार्ड देना होता है. ये व्यवस्था पहले भी लागू थी, अभी भी है. जमा कराने के ऊपर आपको कोई पाबंदी नहीं है. जहां तक बदला करने की बात है, वो अभी के समय में एक बार में, गौर करिएगा, एक बार में, एक दिन में आप जितनी बार भी कतार में खड़े हो जाएं, लेकिन एक बार में 10 नोट ही बदल सकते हैं. एंड वी हैव द नेक्स्ट कॉलर. इसी बीच हमारे साथ मुंबई से हमारे कॉलर हैं हसमुख दीदिया जी. सवाल पूछिए. गुड इवनिंग सर. गुड इवनिंग, प्लीज. Question is, in the hindsight of the global and local development, what has happened, can we say that we have now really bottomed out for our Indian market? Hasmukh sir, it is very difficult to say that we have bottomed out. Why I am saying this? Because there are too many uncertainties at the global level. Domestically, the good news are that we are expecting a slightly normal monsoon. We are also expecting that the kharif sowing will be better. We are also expecting that the demand will be better. But global factors are not in our control, and there we are facing a lot of problems. So there are uncertainties. So it is difficult to say that we have bottomed out. Hopefully, the things will be better during this year and the next fiscal year also. Next caller is Shri S.P. Jain from Greater Noida. Jain Saab, warm welcome to you on the program. Please ask your question to our expert. Namaskar ji, Sinha ji ko bhi namaskar. Namaskar sir. Ye abhi RBI ne central government ko 87,400 something crore dividend pay kiya hai. Ji. To inka kya business hai jisme inko RBI ko earning hoti hai? Dusra sawal ye hai ki pichli baar jab demonetization hua tha to bahut se logon ne अपने सर्वेंट्स, रिश्तेदार और सबको इधर उधर को लाइन में लगा के अपना पैसा काफी कन्वर्ट कराया था. तो इस बार भी चूंकि कोई आप आइडेंटिटी नहीं ले रहे हैं, तो अभी क्या गारंटी है कि जो अनस्क्रूपलस लोग जो हैं इसी तरह की लाइन में लगवा के दूसरे लोगों को उस पर कमीशन के आधार पर अपना पैसे को वाइट करा लेंगे? जी जैन साहब, आपके दोनों सवाल अहम है. अगर मैं पहले सवाल पे लूं कि 87,000 करोड़ रुपए कहां से आते हैं, देखिए रिजर्व बैंक का काम क्या है. रिजर्व बैंक का काम है कि वो बैंकर, बैंक टू द बैंकर्स है, यानी कि तमाम बैंकों को बैंकिंग सुविधा मुहैया कराता है. हम किसी बैंक में जाकर के कर्ज लेते हैं तो रिजर्व बैंक बैंकों को कर्ज देता है. जब बैंकों को कर्ज देता है तो जाहिर सी बात है उसमें भी उनको कुछ कमाई होती है. दूसरा क्या है कि वो जगह जगह पर वो निवेश करते हैं वैश्विक स्तर पर, उससे उनको कमाई होती है. उसके अलावा जो दूसरी सुविधाएं वो अलग अलग संस्थाओं को देते हैं जिसमें सरकार भी शामिल है, उससे भी उनकी कमाई होती है. तो ये तीन चार ऐसे क्षेत्र हैं जहां से रिजर्व बैंक को कमाई होती है. और जो 87,000 करोड़ है, चूंकि आपको पता है कि रिजर्व बैंक कोई कंपनी नहीं है जहां पर लाभ और घाटे की बात की जाती है. यहां पर मूल मुद्दा है कि आपकी कमाई कितनी है, आपकी आमदनी कितनी है और आपका खर्च कितना है. दोनों के बीच का जो अंतर है उसका एक हिस्सा रिजर्व बैंक अप्रत्याशित परिस्थितियों से निपटने के लिए रखता है, जिसको लेकर के बिमल जालान कमेटी ने अपनी सिफारिशें भी दी थी, और बाकी पैसा वो सरकार को दे देता है. माफ कीजिएगा, जैसा आपने बिल्कुल सही कहा कि 87,000 करोड़ रुपए उनको दिए गए. दूसरा जो आपका प्रश्न है कि क्या लोग अपने नौकर या कुछ ऐसे लोगों को कतार में खड़ी करवाएंगे. सर, पहली चीज आप ये समझ लीजिए कि ये नोट बंदी नहीं है, नोट बदली है. एक दूसरी बात यह है कि जो हमने 2016 में देखा था वो 15 लाख करोड़ रुपए से भी ज्यादा की रकम की बात थी.
अभी की जो हम लोग बात कर रहे हैं 3.62 लाख करोड़ रुपए के करीब की बात कर रहे हैं, तो रकम बहुत छोटी है पहली बात। दूसरी बात यह है कि जहां तक सवाल 2000 रुपए के नोट को बदलने की है, तो आपके पास दिन में एक बार में 10 नोट, आप दिन में जितनी बार भी कतार में खड़े हों आप खड़े हो सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है, हर बार आपको 10 नोट बदलने की सुविधा मिलेगी। 4 महीने का समय है, तो ऐसे में कोई जल्दी नहीं है कि आज ही के दिन में आप सब कुछ कर लें। अब रहा सवाल कि क्या लोग ऐसा करेंगे, देखिए भारत में क्या है कि हम हमेशा कहते हैं भारत एक जुगाड़ प्रधान देश है, जुगाड़ पे यहां बहुत चीजें चलती हैं, इसमें भी लोग जुगाड़ ढूंढ लेंगे। एंड नेक्स्ट कॉलर इज वरुण फ्रॉम दिल्ली। वरुण, वार्म वेलकम टू इन द प्रोग्राम, प्लीज आस्क योर क्वेश्चन टू आवर एक्सपर्ट। गुड इवनिंग सर, मुझे सर ये पूछना है, जो आजकल म्यूचुअल फंड तो एक हो गया जो एक ट्रस्ट मैनेज करता है पैसा जो शेयर मार्केट का, दूसरा आजकल एक स्मॉल केस जो कई कंपनी का पता चल रहा है, सुनने को मिल रहा है जो स्मॉल केस, तो स्मॉल केस ये क्या चीज है सर, ये म्यूचुअल फंड जैसा ही क्या ट्रस्ट कर सकते हैं इस पे, और दूसरा ये कितना सेफ है जो कई कंपनी ऑफर कर रहे हैं, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा हूँ क्योंकि आप कंपनी स्पेसिफिक नहीं बताते, तो प्लीज इसको थोड़ा एलेबोरेट करके। वरुण जी, कुड यू एलेबोरेट ऑन द स्मॉल के फॉर द बेनिफिट ऑफ अ रिस्पॉन्स। जी स्मॉल के, जी जी, जो कई जैसे फंड कंपनी हो गए आजकल, जैसे इजीली ऐप का थ्रू, जैसे मैं नाम ही ले लेता। अच्छा अच्छा, मैं समझ गया इनकी बात को, जो ऐप बेस्ड कई तरह की सुविधाएं देते हैं और जिसे आप कह सकते हैं कि डिजिटल जो इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस प्रोवाइड कराते हैं। लेकिन देखिए एक बात आप याद रखिए कि डिजिटली प्रोवाइड करा रहे हैं, आपको क्या देखना है, वो देखना है कि क्या वो वाकई में एक सेबी या रिजर्व बैंक के द्वारा पंजीकृत व्यवस्था के तहत काम कर रहे हैं या वो बिल्कुल स्वतंत्र रूप से काम कर रहे हैं। एक बड़ी परेशानी क्या होती है कि आप कंपनी रजिस्टर्ड करा लेते हैं, क्योंकि कंपनी का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स से मिलता है जिस पर भारत सरकार का लोगो लगा होता है। वो क्या करते हैं कि इस लोगो के जरिए वो लोगों को यह बताने की कोशिश करते हैं कि हम एक पंजीकृत कंपनी है, लेकिन जिस क्षेत्र में आप कर रहे हैं, जैसे आप रिजर्व बैंक की व्यवस्था में जमा जुटाने का काम कर रहे हैं, सेबी की व्यवस्था में आप किसी तरह से निवेश की व्यवस्था का इंतजाम कर रहे हैं, वहां पर आपको सेबी या आरबीआई से पंजीकरण लेने की जरूरत होती है और वो पंजीकरण की प्रक्रिया काफी जटिल होती है। तो आप ऐसी किसी भी कंपनी में निवेश करने के पहले या किसी भी कंपनी के निवेश प्रस्ताव को स्वीकार करने के पहले या जमा प्रस्ताव को स्वीकार करने के पहले 2 बातों पर जरूर ध्यान दीजिए। पहला, क्या वो सेबी और रिजर्व बैंक या रिजर्व बैंक के तहत पंजीकृत है, अगर उसका पंजीकरण है तो उसका पूरा डिटेल उनके पास है कि नहीं, एक। दूसरा, क्या वो आपको अप्रत्याशित मुनाफे का झांसा तो नहीं दे रहे हैं, बाजार में जब आपको 6% और 7% की दर से ब्याज मिल रहा हो और कोई आपसे कहे कि हम आपको 15% दे देंगे, इस झांसे में ना आइए। याद रखिए, लालच की कोई सीमा नहीं होती है, रोटी की सीमा होती है। जी, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा है कि 2000 रुपये के बैंक नोटों को वापस लेना मुद्रा प्रबंधन संचालन का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि आरबीआई लंबे समय से क्लीन नोट पॉलिसी का पालन कर रहा है। श्री दास ने कहा कि आरबीआई समय समय पर किसी विशेष श्रृंखला के नोटों को वापस लेता है और नए नोट जारी करता है। आज नई दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए श्री दास ने कहा कि 2000 रुपये के नोट मुख्य रूप से नोटबंदी के बाद वापस लिए गए नोटों की कमी को पूरा करने के लिए शुरू किए गए थे और अब यह उद्देश्य पूरा हो गया है और परिचालन में पर्याप्त नोट हैं। उन्होंने कहा कि बैंकों से कहा गया है कि वे कल से शुरू हो रहे 2000 रुपये के नोटों को बदलने के लिए आवश्यक इंतजाम भी करें। आरबीआई गवर्नर ने उम्मीद जाहिर की है कि इस साल 30 सितंबर तक अधिकतर 2000 बैंक नोट सरकारी खजाने में वापस आ जाएंगे। रिजर्व बैंक ने बैंकों को निर्देश दिया है कि वे 2000 रुपये के नोट बदलने और इससे संबंधित खाते में जमा हुई राशि का आंकड़ा रोजाना तैयार करें। रिजर्व बैंक ने कहा कि बैंकों को मांगे जाने पर इस तरह की जानकारी देनी होगी। रिजर्व बैंक ने आज जारी एक सर्कुलर में कहा है कि बैंकों को गर्मी के मौसम को ध्यान में रखते हुए लोगों को प्रतीक्षा के लिए छायादार स्थान और पेयजल की व्यवस्था करनी चाहिए। रिजर्व बैंक ने यह भी कहा है कि जनता के लिए 2000 रुपये के बैंक नोट बदलने की व्यवस्था बैंकों के सभी काउंटरों पर सामान्य तरीके से उपलब्ध रहेगी। एंड नाउ वी हैव एन अवेटिंग कॉलर अनिल भट्ट फ्रॉम गुरुग्राम। अनिल, वार्म वेलकम टू इन द प्रोग्राम एंड थैंक यू फॉर योर पेशेंस। नमस्कार मार्केट मंत्रा टीम। मैं
कई दिनों से, मतलब रादर कई महीनों से हम लोग सुन रहे हैं कि यूएसए में रिसेशन आएगा और 80% चांसेस हैं, यूरोप में रिसेशन आएगा 90% चांसेस हैं, और जो आम निवेशक है, जो छोटा निवेशक है, उसको थोड़ा सावधान रहना चाहिए निवेश करते वक्त। और इस तरह की कहानियों के चलते मार्केट एक नई ऊंचाई पे पहुंच गया है और वो छोटा निवेशक अपने आप को ऐसा महसूस करता है कि यार मैंने तो ये रैली मिस कर दी। और जब मार्केट गिरता है तो उस समय भी उस छोटे निवेशक को उस तरह की जानकारी नहीं होती, तो मतलब किस तरह की स्ट्रेटेजी रहना चाहिए मार्केट में निवेश करते कि इस तरह की जो खबरें होती हैं वो क्या सच्चाई है, ये तो एक्चुअली होने के बाद ही पता चलता है। लेकिन आज कई लोग सोच रहे हैं कि रिसेशन के चलते चलते मार्केट तो कहाँ पहुंच गया और हम ये जो है ट्रेन मिस हो गई, इसके बारे में आपके विचार जानना चाहूंगा। देखिए, अर्थशास्त्र में एक सिद्धांत है जिसको हम लोग कहते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। कई बार ऐसा होता है कि आपको लगता है कि जिस मौके पे आपको लगाना चाहिए था आप नहीं लगा पाए किसी न किसी वजह से, या किसी ने आपको सलाह दी कि नहीं लगाना चाहिए, आपने नहीं किया और बाद में आपका एक अफसोस होता है। ये एक सामान्य व्यवस्था है। देखिए, ये हकीकत है कि पिछले 3-4 सालों से जो परिस्थितियां हैं वो बहुत ज्यादा अनिश्चितता के दौर से रही है। कोविड के बारे में आप सभी वाकिफ हैं और उसके बाद रूस और यूक्रेन की लड़ाई और फिर उसके अलावा दुनिया के कई दूसरे हिस्सों में भी अनिश्चितता की स्थिति बनी रही। यूरोप की बात अगर हम करें, वहां पर परिस्थितियां अभी भी उचित नहीं है और ये भी नहीं कहा जा सकता कि वहां पर मंदी का जो खतरा था वो पूरी तरह से टल चुका है। अमेरिका की जहां तक बात है, वहां पर हमेशा से था कि एक स्मॉल, या जिसे कहें कि बहुत ही छोटे स्तर पर मंदी देखी जा सकती है। अब धीरे धीरे परिस्थितियां बदल रही हैं, लेकिन फिर भी हमेशा ये हम सलाह देते हैं लोगों को, खासतौर पे जो छोटे निवेशक हैं वो शेयर बाजार में सीधे जाने के बजाय अगर म्यूचुअल फंड के रास्ते से जाते हैं तो उनके लिए बेहतर है। याद रखिए, छोटे निवेशक के पास संसाधन भी छोटा होता है, सीमित होता है। सपने ऊंचे देखने में गलत नहीं है, लेकिन हमें संसाधन का भी ख्याल रखना है, तो मुझे लगता है कि उनके लिए म्यूचुअल फंड का रास्ता एक बेहतर विकल्प है। इसी बीच मुंबई से हमारे साथ श्रोता हैं गोपाल। गोपाल जी, अपना प्रश्न पूछिए। जी नमस्कार जी, मार्केट वन टीम को। सर मेरा एक सवाल है, मैं कंपनी के बारे में इंक्वायरी नहीं करता हूँ। कंपनी लिक्विडेशन कोर्ट में चली गई थी 2015 में, तो उसका उसने हम लोग को एफडी छोटे छोटे अमाउंट मेरे पूरे फैमिली का रखा हुआ था, तो कंपनी मैसेज भेजती है कि वी कैन नॉट पे योर प्रिंसिपल अमाउंट, नीदर इंटरेस्ट और नथिंग। तो उसको 2023 में उसका ये रिजल्ट आया, कोर्ट ने इसको बोला कि यू कैन पे, सबका आपका पैसा रिफंड करो विद इंटरेस्ट, लेकिन कंपनी रेस्पॉन्स नहीं कर रही है। तो अभी किधर हम लोग इंक्वायरी करें इसके बारे में, थोड़ा बताएंगे आप? गोपाल जी, इसमें आपके पास दो विकल्प है। पहला, यदि वो कंपनी एक पंजीकृत कंपनी रही है तो आप मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर से उसका डेटा देख सकते हैं कि क्या वो कंपनी अभी भी चालू स्थिति में है या नहीं है। अगर मान लीजिए कि कंपनी ने अपना कामकाज बंद कर दिया है या कंपनी अगर डी रजिस्टर हो चुकी है तो आपके लिए एक परेशानी का विषय बन सकता है। लेकिन अभी चूंकि अदालत ने आदेश दिया है, तो अदालत के आदेश के बाद आपको पहला चीज ये देखना चाहिए, जो कि आप एमसीए की वेबसाइट, एमसीए 21 की वेबसाइट पर जाकर के आसानी से पता कर सकते हैं कि वो कंपनी रजिस्टर्ड है कि नहीं है। दूसरा, जो कंपनी का एक पंजीकृत पता था, जो रजिस्टर्ड एड्रेस था, उस एड्रेस पे अगर आपके लिए संभव हो तो वहां पर पता कर लें कंपनी काम कर रही है कि नहीं कर रही है। क्योंकि तकनीकी तौर पर जब आप कंपनी आपसे कर्ज लेती है, बॉन्ड के जरिए पैसा देती है, तो उसकी जिम्मेदारी ये बनती है कि शेयर धारकों के पहले वो आपका पैसा अदा करे। नेक्स्ट कॉलर इज शैलेश फ्रॉम दिल्ली। शैलेश जी, वार्म वेलकम टू यू ऑन द प्रोग्राम, प्लीज आस्क योर क्वेश्चन टू आवर एक्सपर्ट। सर नो क्वेश्चन, देयर वन क्लेरिफिकेशन व्हिच आई वांटेड टू गिव। In small case, somebody asked. Yes, please go on. In small case is nothing but a group of equity shares. So there is a app which makes a group of equity shares and sells that type of thing. So there can be 5 equity shares in one package, and that package is sold. So what is this in reference to? Could you clarify, please? There was somebody who asked a small case. Right. A small case. Mm-hmm. So I wanted to give clarification on that. A small case is nothing. Case, he is using the word CASE, not or what we call as the case, not the
okay. I mean, that's the thing which we were getting impression. He's giving us a response on that. He's listening, and he's very correct that it is a kind of digital system where they are providing some group of shares to individuals. But still, I will continue with that particular answer which I responded, that when a particular digital mechanism or any app is providing some kind of services in way of a group of shares or something like that, we need to understand that whether that particular app is registered with SEBI or not. If it is not registered, it cannot offer this kind of service. As an investor, we need to keep this in the mind. Delhi se hamare shrota hain Dev. Dev ji, apna prashn poochiye. Namaskar ji. Namaskar, prashn poochiye. Sir, namaskar. सर, दो बातें पूछनी है. एक तो लेटेस्ट जो बात चल रही है कि 2000 के नोट के बंद होने का कारण क्या होता है कि कालाबाजारी से नोट जो ज्यादा हो गए हैं कालाबाजारी, इस कारण से. और दूसरा सवाल मेरा ये, एक हमने कार्यक्रम में सुना था कि एक बार बताया था कि इक्विटी, निफ्टी और 50-50, ये तीन बातें होती हैं. और उन्होंने ये बोला था अगर किसी से आप जानकारी लेना चाहें शेयर मार्केट में जाने के लिए, इन तीन चीजों को आप अच्छे से समझ लें तब आप मार्केट में पैसा लगा सकते हैं. अगर मैं आपका पहला जो प्रश्न, जितना मैंने समझा है कि जहां तक 2000 रुपए की नोट की बात है, देखिए हकीकत यही है कि जो बड़े व्यापारी हैं या बड़े जिनके पास काफी ज्यादा धन संपत्ति है, उनके पास 2000 के में नोट रखना या पैसा रखना एक आसान होता है, क्योंकि बड़ी रकम में ज्यादा कीमत आप आसानी से कर सकते हैं. तो आप ये भी ध्यान में रखिए कि पहले एक समय ऐसा था कि पूरे वैल्यू का 50% अगर एक नोट पे था, आज वो सिर्फ 10% है. तो इसलिए ये तो आप बात समझ लीजिए कि बहुत ही अब सीमित संख्या में ये नोट अब सिस्टम में अवेलेबल हैं, और आपके पास दोनों विकल्प हैं. आप चाहें तो इसको बदल करके छोटे कीमत वाले में कर सकते हैं, या फिर आप इसे जमा करा सकते हैं. दूसरा जो आपका प्रश्न था शेयर बाजार को समझने के लिए, देखिए शेयर बाजार को समझने के लिए केवल अगर तीन की बात जो आपने कही कि इक्विटी, सेंसेक्स और निफ्टी, शेयर बाजार सिर्फ इन्हीं पे नहीं है. शेयर बाजार में बहुत सारी चीजें हैं, और जहां पर उसके सूचकांक यानी कि इंडाइसेस की हम लोग बात करें तो उसमें सेंसेक्स और निफ्टी एक छोटे एरिया को बताता है, लेकिन एक ब्रॉड पिक्चर देता है. सेंसेक्स में 30 बड़े शेयर हैं, आपका निफ्टी में 50 बड़े शेयर हैं, लेकिन हम लोग जब शेयर बाजार ट्रैक करते हैं तो हम सेंसेक्स 100 एंड सेंसेक्स 500 के ऊपर भी फोकस करते हैं, निफ्टी 500 पर भी फोकस करते हैं, क्योंकि वो ब्रॉड मार्केट को बताता है. तो अगर आप शेयर बाजार को समझना चाहते हैं तो सेंसेक्स और निफ्टी के अलावा 200 और 500 इन इंडेक्स को भी देखें तो आप समझ सकते हैं. एक बात और मैं आपसे कहूंगा, शेयर बाजार में सुनी सुनाई बातों पर निवेश ना करें. अगर करना है समझें, परखें और तब निवेश करें. तो चर्चा हुई है तो शेयर बाजार का हाल भी जान लेते हैं. घरेलू शेयर बाजार आज मामूली बढ़त के साथ बंद हुए. बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में सेंसेक्स 62,000 के स्तर के करीब बंद हुआ, जबकि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में निफ्टी 18,300 अंक से ऊपर बंद हुआ. वैश्विक शेयर बाजारों के मिले जुले संकेतों से दोनों सूचकांकों में तेजी रही. सेंसेक्स 234 अंक या 0.38% चढ़कर 61,964 पर बंद हुआ. निफ्टी 111 अंक या 0.61% बढ़कर 18,314 पर बंद हुआ. बीएसई के व्यापक बाजार में मिड कैप इंडेक्स में 0.7% और स्मॉल कैप इंडेक्स में 0.4% तेजी देखी गई. Domestic benchmark indices ended with modest gains today. Sensex at the BSE closed near 62,000 level, while Nifty at the NSE settled above 18,300 mark. Both stock indices rose amid mixed cues from global share markets. Sensex climbed 234 points of 0.38% to finish at 61,964. Nifty surged 111 points of 0.61% to end at 18,314. In the broader market at the BSE, the mid-cap index gained 0.7% and the small cap index was up by 0.4%. In the Sensex pack of 30 companies, shares of 19 firms appreciated while 11 declined. Among the top gainers include Tech Mahindra inched up 3%, Wipro jumped 2.5% and ITC soared 2.4%. On the other hand, Nestle India declined 1%, Axis Bank fell 0.8% and Bharti Airtel slipped 0.5%. In the sectoral indices at the Bombay Stock Exchange, 17 sectors logged gains while
three witnessed losses. IT sector surged 2.2%, followed by tech, which jumped 1.7%, and commodities, which gained 1.5%. On the other side, telecommunications slid 0.4%, and BankEx plunged 0.3%. The overall market breadth was negative, as shares of 1,847 companies declined, while 1,770 companies rose. A total of 171 shares remained unchanged. विदेशी मुद्रा बाजार में अमेरिकी डॉलर के मुकाबले आज रुपये की कीमत 82.82 रुपये रही। विश्व की छह प्रमुख मुद्राओं की तुलना में डॉलर की मजबूती दर्शाने वाला डॉलर इंडेक्स अंतर्दिवसीय कारोबार में 103.07% पर कारोबार कर रहा था। नेक्स्ट कॉलर इज अनिल अहूजा फ्रॉम दिल्ली। अनिल, अ वार्म वेलकम टू यू। प्लीज कीप योर क्वेश्चन शॉर्ट बिकॉज यू रनिंग आउट ऑफ टाइम। सर, माय क्वेश्चन इज ओनली दिस दैट 2000 नोट व्हिच इज बैंड, ये जो प्रॉपर्टी ये प्राइवेट कॉलोनीज में बिल्डर्स हैं, ये बहुत कैश यूज करते हैं, इन पे क्या इफेक्ट पड़ेगा इस चीज का, क्योंकि ये हम लोन लेते हैं, ये हमसे ब्लैक में लेते हैं कैश में। सर देखिए, एक चीज आप याद रखें कि आप जो भी नगद ले रहे हैं आपको कहीं ना कहीं तो उसे रखना होगा, या तो आप बैंक में रखेंगे और या फिर एक्सचेंज कराएंगे। तो पहली बात, इस पर अभी पाबंदी नहीं लगी है, ये कानूनी तौर पर अभी भी लेन देन के लिए पूरी तरह से स्वीकृत है। दूसरी बात ये कि आप अगर नोट बदलना चाहें तो 10 नोट एक बार में बदल सकते हैं। और तीसरी बात, जमा कराने जाते हैं तो 50,000 रुपये के ऊपर जमा कराने की सूरत में आपको पैन देना ही पड़ेगा। एशिया और यूरोप के बाजारों का हाल जानते हैं। अधिकांश एशियाई शेयर बाजारों में आज काफी तेजी रही। जापान के निक्केई और चीन के शंघाई कंपोजिट इंडेक्स में 0.9% की उछाल रही। दक्षिण कोरिया के कोस्पी में 0.8% और हांगकांग के हैंगसेंग में 1.2% की बढ़त देखी गई। उधर सिंगापुर के स्टेट टाइम्स सूचकांक में 0.3% की तेजी रही। दिन के कारोबार में यूरोपीय बाजार मिलाजुला कारोबार कर रहा था। लंदन के फुटसी में 0.09% की तेजी रही, जबकि फ्रांस के कैक और जर्मनी के डैक्स में अंतिम समाचार मिलने तक 0.3% की गिरावट दर्ज की गई। Moving on to the oil market now, oil prices were trading steady today as caution relating to the US debt ceiling talks dragged on optimism over oil demand later in the year. In intraday trade, Brent crude was trading at $75.73 a barrel. West Texas Intermediate crude price was at $71.62 per barrel. Then reports last came in. अब वक्त है सोना का। मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज में जून के अनुबंध के लिए सोने की कीमतों में आज 29 रुपये की गिरावट आई। सोना 60,350 रुपये प्रति 10 ग्राम पर कारोबार कर रहा था, जबकि अंतिम समाचार मिलने तक जुलाई अनुबंध के लिए चांदी 113 रुपये की गिरावट के साथ 73,208 रुपये प्रति किलोग्राम पर कारोबार कर रही थी। वैश्विक बाजारों में न्यूयॉर्क मर्केंटाइल एक्सचेंज में सोना $2,030 प्रति औंस पर सपाट कारोबार कर रहा था। दिन के कारोबार में चांदी $24.04 प्रति औंस के आसपास कारोबार कर रही थी। शिशिर, वी सॉ FIIs एंड DIIs बोर्डिंग डेट बायर्स इन द मार्केट टुडे। इज दैट एक्शन लाइकली टू कंटिन्यू टुमारो एज वेल व्हेन मार्केट रीओपन्स? ऑल डिपेंड्स अपॉन व्हाट काइंड ऑफ डिसीजन इन US, बिकॉज द डेट सीलिंग इज अ मेजर इश्यू। व्हाटसोएवर डिसीजन द सीनेट टेक्स देयर, दैट विल हैव अ इम्पैक्ट ऑन द मार्केट, नॉट जस्ट इन इंडिया बट अक्रॉस द ग्लोब। बट इज इन दैट अ फॉर्मैलिटी ओनली इन टर्म्स ऑफ? इट इज नॉट अ फॉर्मैलिटी, बिकॉज सिंस वी आर नॉट श्योर दैट वॉट विल हैपन, वेदर दे आर गोइंग टू रिड्यूस दैट, बिकॉज लास्ट टाइम वॉट वी सॉ दैट दे फाइनली अप्रूव दैट, सो द होल वर्ल्ड टुक अ रिलीफ काइंड ऑफ थिंग। टूडे देर आर सम इंडिकेशन दैट दे विल एक्सेप्ट द सीलिंग वॉट हैज बीन प्रपोज्ड। नाउ द रियल थिंग इज दैट वॉट इज द फाइनल डिसीजन, that is what that they are waiting for. So if you can see the market today, it was slightly on a cautious note. Sushil ji, कार्यक्रम में शामिल होने और श्रोताओं को बहुमूल्य जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। And before we close, a reminder of the headlines. Prime Minister Narendra Modi co-chairs the third summit of Forum for India-Pacific Islands Cooperation with his Papua New Guinea counterpart. RBI Governor Shaktikanta Das says withdrawal of 2,000 rupees banknotes is a part of currency management. Asks banks to maintain data on the exchange of 2,000 rupee notes on a daily basis. And domestic benchmark indices end with modest gains. PM Narendra Modi ne apne Papua New Guinea समकक्ष के साथ भारत प्रशांत द्वीप सहयोग मंच के तीसरे शिखर सम्मेलन की सह अध्यक्षता की। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा 2000 रुपये के बैंक नोटों की वापसी करेंसी मैनेजमेंट का हिस्सा। बैंकों को दिया 2000 रुपये के नोटों के बदले जाने के आंकड़े दैनिक आधार पर तैयार रखने के निर्देश।
और घरेलू शेयर बाजार आज बढ़त के साथ बंद हुए। एंड दैट्स इट इन दिस एडिशन ऑफ मार्केट मंत्रा फॉर नाउ। गुड बाय। नमस्कार। Market Mantra.